ये जो छोटी सी क्यूट मछली दिख रही है ना, देखने में भले ही मासूम लगे, लेकिन ये है समंदर की सबसे खतरनाक मछलियों में से एक, पफर फिश। जब इसे खतरा महसूस होता है तो ये अपने शरीर को गुब्बारे की तरह फुला लेती है। और यही नहीं, इसके शरीर में होती है ऐसी जहर जो इंसान को मारने के लिए काफी है। इसका जहर साइनाइड से भी 1000 गुना ज्यादा खतरनाक होता है। फिर भी जापान में इसे फुगु नाम से खाया भी जाता है, लेकिन सिर्फ ट्रेन्ड शेफ ही इसे बना सकते हैं। तो अगली बार समंदर किनारे ऐसी कोई मछली दिखे, छूने से पहले 2 बार सोचना।